गरुड़ एक ऐसा पक्षी जिसे केवल एक जीव नहीं, बल्कि एक दिव्य प्रतीक माना जाता है। कहा जाता है कि गरुड़ कभी अपनी आंखें बंद नहीं करता। लेकिन क्या ये सच है? और अगर सच है, तो इसके पीछे रहस्य क्या है, धार्मिक या वैज्ञानिक? गरुड़ की आंखों की संरचना अन्य पक्षियों से अलग मानी जाती है। वैज्ञानिक दृष्टि से गरुड़ की आंखों में एक विशेष पारदर्शी झिल्ली होती है, जिसे निक्टिटिंग मेम्ब्रेन कहा जाता है। ये झिल्ली आंखों की सुरक्षा करती है, लेकिन बाहर से देखने पर ऐसा लगता है जैसे आंखें खुले उदल हैं। यही कारण है कि गरुड़ तेज धूप, ऊंचाई और तेज गति के बावजूद लगातार देख सकता है। धार्मिक मान्यताओं में गरुड़ को भगवान विष्णु का वाहन माना गया है। शास्त्रों में कहा गया है कि देवता कभी आंखें नहीं झपकाते क्योंकि वे सदा जागृत रहते हैं। हिंदू, जैन और बौद्ध ग्रंथों में गरुड़ को सतर्कता, शक्ति और ज्ञान का प्रतीक बताया गया है। गरुड़ की दृष्टि को इतना तीव्र माना गया है कि वह आकाश से ही अपने शिकार को पहचान लेता है। आज जब विज्ञान और आस्था दोनों को साथ रखकर देखा जाता है, तो गरुड़ केवल एक पक्षी नहीं, बल्कि प्रकृति और विश्वास का अद्भुत संगम बन जाता है। संभव है आपने गरुड़ को देखा हो, लेकिन क्या आपने कभी उसकी आंखों का ये रहस्य महसूस किया है? What's this? He's like, he's closed. Oh, and it's And then open what? again. It looks like a dinosaur. That's just one at a time. Oh, it's so Oh. weird. Oh my god. Isn't that crazy? That is mental. And they don't even close and open at the same time. You can actually, like, because of the angle of the eye, you can see it like a curtain Yeah, coming it around. comes around. It's so crazy.